हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूं आप लोग ठीक और स्वस्थ होंगे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं सर्दी खांसी जुकाम में चलने वाली सबसे अच्छी दवाएं। नंबर 1 पे आती है टेबलेट मोन्टिला एसी, जो कि बीटी दिया जाता है। नंबर 2 पे आता है टेबलेट लियो कप। यदि किसी पेशेंट को बार बार खांसी आ रही है तो टेबलेट लियो कप बीटी दिया जाता है। नंबर तीसरे पे आता है कैप्सूल एलमॉक्स 250 भी आता है, एलमॉक्स 500 भी आता है, जो कि पेशेंट को टीडीएस दिया जाता है। नंबर चौथे पे आता है टेबलेट डेकाडान, जो कि टीडीएस दिया जाता है। नंबर पाँचवें पे आता है टेबलेट न्यूरोफेलेस, जो कि टीडीएस दिया जाता है। नंबर पाँचवें पे आता है एबिल 25। यदि किसी पेशेंट को नाक से पानी आ रहा है बार बार, उसे टेबलेट 25 एबिल दिया जाता है। इसके साथ साथ आपको सिरप टस्क्यू डीएस 15-15 ml सुबह शाम दोपहर पीना होगा। इसके साथ साथ नमक पानी से आपको गरारा भी करना होगा। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।